नमस्ते। आजकल सभी लोग धर्म बचाने चले हैं और लोग धर्म की वजह से एक दूसरे से द्वेष रखते हैं, जिससे प्रकृति का वातावरण अशांत रहता है। क्या आपको पता है धर्म का अर्थ है धारण करने योग्य, जिससे मनुष्य अपने जीवन को सुखमय बना सके। मनुष्य को क्या धारण करना चाहिए? सत्य, विद्या, दया, करुणा, प्रेम, निर्मल होना आदि। आप लोग ये सभी धर्म के अनुसार चले तो आप सभी का तन, मन, आत्मा पवित्र हो जाएगी और प्रकृति का वातावरण भी शुद्ध होगा। ऐसी ही सत्य जानकारी को सुनने के लिए फॉलो करें और शेयर करें।